फ्रेंड्स आज मु आपणक सहित गोटे काढ़ार रेसिपी शेयर करुछि। एही काढ़ाटी सर्दी खासी थंडा ज्वर कफ पे बहुत इफेक्टिव होता है। आमे साधारण थंडा कासी कफरे बारंबार औषध नहीं था। यह आम हेल्थ रे खराब प्रभाव पकई थाए एवं साइड इफेक्ट मध्य होई थाए, जहा फल रे आम देह आउरी अधिक खराब हो जाए। खास करी छोट छुआ एवं वयस्क व्यक्ति मानक जहाँ को इम्यूनिटी सिस्टम वीक होता है, से माने जदि अधिक मेडिसिन खाइबे तो ताहा तांकर इम्यून सिस्टम को आहुरी अधिक वीक करी थाए। सेतिपई आज मु आपनक सहित जेउ काढ़ाटी शेयर करिबी ताहा छुआ एवं वयस्क व्यक्ति मानक पई बहुत लाभदायक अटे। एहा आम घरर रोषेई घरे मिल जाउतिबा साधारण जिनिस द्वारा ही प्रस्तुत हे जीवो। सर्दी खासी एवं ठंडा ज्वर रे एहा को आपण माने आराम रे सेवन करि परिबे एवं एहार कोनोसी साइड इफेक्ट मध्य नाही एवं एहा को 3 रु 4 दिन पर्यंत आपण माने स्टोर करिकि भी रखि परिबे। तो आसंतु जानिबा काढ़ा किपरि प्रस्तुत होई थाए एवं काढ़ा प्रस्तुति पई केउ सामग्री दरकार। ता पूर्व फ्रेंड्स आपन को गोटे छोट अनुरोध, जदि आपण आम चैनल रे नुआ आसीछन्ते आम चैनल को एपर्यंत सब्सक्राइब करि नाहंती ताहले तळी थिबा रेड कलर सब्सक्राइब बटन ता पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करिके आम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु। ता सहित वीडियो जदि आपन को टिके भी हेल्पफुल लागिबो ताहले वीडियो को गोटे लाइक करि नेबे आ व्हाट्सएप फेसबुक रे शेयर भी करि नेबे, जहा फल रे समस्त ए वीडियो रो फायदा उठै परिबे। तो चालू तेबे स्टार्ट करिबा काढ़ा बनेबा। प्रथमे आमे गैस रे गोटे छोट बाउल बसेबा। बाउल रे आपण गोटे ग्लास पानी नियंतु। तापरे सेतरे ऐड करंतु 10 रु 12टा गोल मरीच। गोल मरीच गला पई बहुत लाभदायक अटे। एंटी बैक्टीरियल होइथाय एहा एवं इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करिथाय गोल मरीच। गरम पानी रे गोल मरीच पके नियंतु। तापरे एथरे ऐड करंतु 3 रु 4टा लवंग। लवंग रे गलराम को हटेबार कार्य करिथाय एवं एहा मध्य एंटी बैक्टीरियल होइथाय एवं काश पई लाभदायक अटे। थर्ड जिनिस एथरे ऐड करंतु गोटे चामच जुआनी। जुआनी छातीर जंत्रणा को ठीक करिथाय एवं काश सर्दी रो आराम देइथाय। एहा परे आमे एथरे ऐड करिबा अदा, जहा कि हम रोसे घरे सबु बेले थाए। अदा सर्दी काश पई बहुत लाभदायक अटे। अदा अति सहजरे सर्दी काश ठारू आराम देइथाय। तो अदा को टिके छेचिके एथरे ऐड करि देबे। जदि फ्रेंड्स आपनक पाखरे अदा नाही ताहले आपण मार्केट रे मिलुथिबा अदा पाउडर को भी यूज करि परिबे, जहा को शॉर्ट कुहा जाय। तापर फ्रेंड्स एथरे ऐड करिवे 5 रु 6टा तुलसी पत्र। तुलसी पत्र काश सर्दी ठंडा ज्वर एवं कफ ठारू आपण को बहुत जल्दी आराम देई थाए। ठंडा ज्वर पई इफेक्टिव अटे एवं तुलसी पत्र आराम रे मिल जाय थाए। कोन पैना समस्त घरे तुलसी गछ थाए। तापर एही सब सामग्री को आमे भलो भाबे मिक्स करिबा। एहा पर आमे एथरे ऐड करिबा गुड़। स्वाद अनुसार गुड़ पकई नेबे। गुड़ पकेबा द्वारा काढ़ाटी मीठा लागि थाए एवं छुआ माने एहा को आराम रे पी देबे। गुड़ आम देह पई बहुत ही भलो हेई थाए। एथि द्वारा आम बॉडी को किछि भी खराब हेबनी। कोन पैना गुड़ आखु द्वारा प्रस्तुत होई थाए एवं एहार बहुत लाभ मध्य रहिछि। तापर एथरे पकेबा अळेइच। अळेइच को आपण चाहे तो टिके कुटिकी पकेई पारिबे, नहले तार चोपा को एम्ति साइड करिकि पकेई नेबे। तापर आमे एही मिश्रण को कम से कम 5 रु 10 मिनिट पर्यंत भलो भाबे फुटेइबा। जेते बेले पानी भलो भाबे फुटी जीवो गैस को ऑफ करि नेबे। तो आमर काढ़ा रेडी हो जाइछि। एबे आमे एहा को टिके ठंडा हैला पर्यंत छाड़ी नेबा। पूरा ठंडा हैला पर्यंत रखिबेनी, जस्ट टिके गरम थिबो ही आपण एहा को पीबे। तो फ्रेंड्स आमर काढ़ा टिके ठंडा हो जाइछि। एबे आमे एहा को छाणी की गोटे ग्लास रे बाहर करि नेबा। तो आमर सर्दी खास ठंडा ज्वर को दूर करबा पे इफेक्टिव काढ़ा रेडी हो जाइछि। आपण एहा को थरे निश्चय ट्राई करंतु। जेबे भी आपण को घरे काहा को नहले आपण को ठंडा खास ज्वर जदि हेउची ताहले आपण एही काढ़ा को निश्चित रूपे ट्राई करंतु आ पियंतु। देखिबे बहुत शीघ्र आपणकर ज्वर भलो होई जिवो। फ्रेंड्स आपण एहा को 4 रु 5 दिन पर्यंत स्टोर करके भी रखि परिबे। फ्रेंड्स जदि एही काढ़ाटी आपण छुआ मानकु को देउछंती ताहले गोटे चामच लेखाय दिन को 2 थर दियंतु, सकाळे एवं संध्या रे। जदि वयस्क व्यक्ति को देबा पई चाहुछंती ताहले याको 2 चामच लेखाय दिन को 3 थर देई परिबे, सकाळे खरा बेले आ संध्या रे।
फ्रेंड्स यही काढ़ा बहुत इफेक्टिव होता है से आपण यहाँ निश्चित रूपे ट्राए करंतु। तो फ्रेंड्स यह थिला थंडा काश ज्वर को दूर करने इफेक्टिव काढ़ा। जदि आज वीडियो आपन को टिके भी हेल्पफुल लगी ताहले वीडियो को गोटे लाइक करने को जमार भूलें। जाओ जाओ गोटे लाइक निश्चय दे दिंतु कारण आपंकर बहुत सारा लाइक मते मोर परिश्रम फल दे था से वीडियो को अधिक अधिक लाइक करूँ। आउ यही बड़ी ब्यूटी उपरे हेल्थ उपरे ब्लॉग उपरे वीडियोस देखिबापई आम प्रियंका लाइफस्टाइल चैनल को सब्सक्राइब करनी नियंतु। और जदि आपण आउ केउ हेल्थ टिप्स उपरे वीडियो देखिबा को चाहूचंती ताहले ताहा भी कमेंट करी कहंतु। मु ता उपरे भी वीडियो नेकी आसीबी।